نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَقَالَ تَعَالَى فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله تعالى، آج يورپ کے الہدایہ کیمپ کا یہ دوسرا سیشن ہے ہمارا. اس مختصر سے سیشن کے لیے جو گفتگو میں کرنے لگا ہوں، یہ سمجھے افتتاح ہوگا، اور کل انشاءاللہ تعالی بإذن الٰہی اس موضوع کو آگے تسلسل دے کر پھر ہم اس کے وسیع تر جو ضروری پہلوؤں میں داخل ہو جائیں گے. قرآن مجید کی دو آیات کریمہ کے حصے میں نے پڑھے ہیں. پہلی آیت اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، یہ سورہ الانعام کی ہے اور آیت نمبر 122 ہے، یعنی 6 سورہ نمبر ہے، ورس نمبر 122. دوسری آیت جو پڑھی ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، یہ سورہ النحل اور سورہ نمبر 16 ہے، اس کی آیت نمبر 97. اس میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا پہلی آیہ کریمہ میں، جو شخص مردہ تھا اور ہم نے اسے زندہ کر دیا. یہ ایک مضمون ہے پورا، یہ ایک مضمون ہے. اب اس کا سیاق و سباق ہے، اس میں میں اس وقت نہیں جا رہا، اس کا صرف اتنا حصہ لیا ہے جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، کیا وہ شخص جو مردہ ہے اور وہ جسے ہم نے موت سے نکال کے زندہ کر دیا ہے، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ یا وہ شخص جو اندھیروں میں ہے اور دوسرا وہ شخص جو روشنی میں نکل آیا ہے اور پھر اس کو نور مل گیا ہے اور وہ نور کے ساتھ لوگوں میں چلتا اور لوگوں کو بھی نور بانٹتا ہے، تو کیا اندھیروں میں رہنے والا اور لوگوں میں نور بانٹنے والا دونوں ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ سورہ الانعام میں اس طرح کا مضمون ہے. تو جس پر میں کنسنٹریٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ من کان میتن، وہ مردہ تھا کوئی شخص. اس مردہ سے مراد فزیکل سینس میں باڈیلی مردہ ہونا نہیں ہے، فزیکل ڈیتھ نہیں مراد کہ وہ مردہ تھا، اس کا دل مردہ تھا، اس کا دل میت تھا، مردہ تھا. فَأَحْيَيْنَاهُ، ہم نے اس کے دل کو زندگی عطا کر دی. مردہ دل تھا، ہم نے اسے زندہ دل بنا دیا. تو مراد اس حیات سے حیات قلبی ہے، دل زندہ کر دیا. اب اس قرآن مجید کی آیت کریمہ سے جو چیز نکلتی ہے وہ اگلا ٹکڑا بھی آیت کریمہ کا سن لیں، پھر دونوں کو ملا کے سمجھاتا ہوں. دوسری النحل میں فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، بس ہم اس کو زندہ کر دیں گے، بڑی پاکیزہ مبارک زندگی کے ساتھ. تو یہ جو بات ہو رہی ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ، اس کا مطلب یہ نہیں ہے اگین کہ ہی واز فزیکلی ڈیڈ
एंड वी विल प्रोवाइड हिम विद लाइफ. तो मुराद इससे फिजिकल डेथ और फिजिकल लाइफ बोलिए नहीं है, क्योंकि जब कहा फलनुहयिन्नहू तो इंसानों की बात हो रही है जो चलते फिरते इंसान है जमीन पर, चलते फिरते ह्यूमन बींग. मगर फरमाया कि हम उस चलते फिरते इंसान को फलनुहयिन्नहू, जब कहा कि हम उसे यकीनन जिंदगी दे देंगे, जिंदा कर देंगे, तो इसका मतलब है उससे पहले कोई मौत है. मौत है तो फरमाया ना कि हम उसको जिंदा कर देंगे. अब जिंदा कर देंगे का जो लफ्ज है वो डेफिनेटली एक चीज मुतय्यन करता है कि इस जिंदगी से मुराद जो भी जिंदगी है, मगर उससे पहले खास किस्म की मौत है. तो उस मौत से निकाल लेंगे और उसको जिंदा कर देंगे, और फिर जो जिंदगी देंगे उसकी तारीफ की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया हयातन तय्यबतन, और जो जिंदगी देंगे वो बड़ी मुबारक पाक तय्यब पाकीजा जिंदगी होगी. इससे ये पता चला कि यहां दोनों आयात में जो बात हो रही है फिजिकली डेड होने की बात नहीं हो रही, कि कोई जिस्मानी तौर पर मुर्दा था, जैसे मैयत होते हैं, डेड बॉडीज होती हैं कब्र में होती हैं, वो बात नहीं हो रही. और न ही जो फिजिकल लाइफ होती है, न उस जिंदगी के जिस्मानी जिंदगी के मिलने की बात हो रही है. तो मौत भी अदर देन फिजिकल डेथ है, कोई और मौत है, और हयात भी अदर देन फिजिकल लाइफ है, लाइफ भी डिफरेंट है. तो मौत भी स्पिरिचुअल डेथ है, लाइफ भी स्पिरिचुअल लाइफ है. तो वो डेथ ऑफ हार्ट है और ये लाइफ ऑफ हार्ट है. यानी मौत भी दिल की मौत थी और हम उसे मुबारक तय्यब जिंदगी दे देंगे, तो जिंदगी भी दिल की जिंदगी. तो इसका मतलब ये है कि जो जिंदगी अब मिली है उससे पहले भी जिस्मानी तौर पे तो वो जिंदा ही था, मगर दिल मुर्दा था. तो पता चला कि हम सब जो बैठे हुए हैं और चलते फिरते हैं, तो दिल जिंदा है तो जिंदगी है, दिल जिंदा है तो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड हो रही है ना, और पूरे जिस्म को खून मिल रहा है, ब्लड जा रहा है, ऑक्सीजन जा रही है, और पूरे जिस्म के अंदर जिंदगी की अलामत और साइंस ऑफ लाइफ हैं. तो साइंस ऑफ लाइफ तभी है ना कि हार्ट आपका अलाइव है, जिंदा है. तो पता ये चला कि जिस शेय को हम जिंदगी समझते हैं अल्लाह के यहाँ सिर्फ वो जिंदगी नहीं है, कुछ और जिंदगी भी है जो हमारे फहम और समझ और मुशाहदे में नहीं आती. यानी दिल जिंदा होकर भी मुर्दा है, फिजिकली वो काम कर रहा है, वो हार्ट जो पंप करता है, जो ब्लड फराहम करना है, वो उस एंगल से जिंदा है और उसने जिस्म को भी जिंदा रखा हुआ है, मगर इन कुरानी आयात की रोशनी में अल्लाह की निगाह में वो मुर्दा है. और ये जो फरमाया कि वो मुर्दा था फअहयैनाहु, अब हमने उसको जिंदगी अता कर दी. और इसी अनआम की आयत में फरमाया कि वो जो मुर्दा था वो अंधेरों में था, अब मुर्दा को मौत को डार्कनेस के साथ जोड़ा है, अंधेरे के साथ. इन जो मुर्दा था इसका मतलब है महरूम नूर था, नूर और रोशनी से महरूम था, अंधेरों में था. और जिसको फरमाया कि हमने जिंदा कर दिया, उसके लिए कुरान कहता है कि वो रोशनी में आ गया, अंधेरे से निकल आया. और उसकी जिंदगी का और ऊंचा रैंक बयान किया और फरमाया कि फिर यमशी बही फिन्नास, और फिर ऐसा भी जिंदगी कई लोगों को दिल की इतनी बड़ी देता है कि वो खुद ही जिंदा नहीं हो जाते बल्कि औरों को भी जिंदा करते. यानी वो नूर लेकर लोगों में चलता है. ये सूरह अनआम की आयत करीमा कि उसी नूर के साथ लोगों में चलता है और नूर बांटता है. अब यहां बाय द वे एक बात और कर दूं, बड़ी इंपॉर्टेंट है. कयामत के दिन का जिक्र तो मौजूद है, अब ये दुनिया के अंदर भी ये जिक्र आ गया
قیامت کے دن آئے گا کہ مومنوں کو نور ملے گا, اور جب مومن چلیں گے قیامت کے دن تو ان کے دائیں اور آگے ان کا نور چل رہا ہوگا. تو قیامت کے دن اور آج زندگی کا فرق یہ ہے کہ قیامت کے دن کچھ چیزیں ننگی آنکھوں کو, ان آنکھوں کو نظر آئیں گی. جو چیز قیامت کے دن نظر آنے لگ جائے گی, دنیا کا اور قیامت کا فرق یہ ہے کہ دنیا میں وہ نظر نہیں آتی. آخرت میں جو چیز دنیا میں نظر نہیں آتی آخرت میں وہ, بولیے, اللہ تعالیٰ آنکھیں بدل دیتا ہے, آنکھ بدل دیتا ہے. تو جو آنکھیں دنیا میں جس چیز کو نہیں دیکھ سکتی تھیں قیامت کے دن آخرت میں وہ بندے کی آنکھیں وہ چیزیں دیکھنے والی ہو جائے. اب اس نقطے کو سمجھاتا ہوں تاکہ آپ کے ایمان کو بھی تازگی نصیب ہو اور مفہوم بھی سمجھ میں آ جائے. موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں طور پر, رب ارنی انظر الیک, باری تعالیٰ مجھے اپنا آپ دکھا دے, تو میں تیری طرف دیکھنا چاہتا ہوں. کیا یہاں ایک ادب بھی ہے؟ معلوم نہیں یہ بات پہلے میں نے کہی ہوگی مگر آپ نے سنی ہے یا نہیں میرے کسی خطاب میں. جو اگلی بات, انظر کا نہیں فرمایا کہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کیا اب دو چیزوں کو کمپیئر کریں, کوئی کہے محبوب کو اور محبوب بھی محبوب حقیقی ہو کہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو جب کہے کہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے تیرے حسن کا احاطہ کرنا چاہتا ہوں, تجھے پورا دیکھنا چاہتا ہوں, جتنا جوبن تیرے حسن و جمال کا ہے تیری شان کو کمپلیٹلی کمپریہنسولی دیکھنا چاہتا ہوں. انظروں کا, تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, یہ نہیں عرض کیا. فرمایا انظر الیک, باری تعالیٰ مجھے اپنا آپ دکھا, خود کہا اپنا آپ دکھا, رہ گیا میں, میں تیری, تاکہ تیری طرف دیکھوں. اور جب کہتے ہیں کہ تیری طرف دیکھنا چاہتا ہوں, تیری طرف, تو اس کا مطلب ہے تو تو نظر, تیرا حسن تو میں نہیں دیکھ سکتا مگر تیری طرف ہی دیکھ لوں گا. یہ ادب ہے, یہ مقام ادب ہے. آپ سمجھ گئے نا, جب انظر الیک کہہ دیا اس میں احاطہ کا گمان نہیں رہتا, تیری طرف دیکھنا چاہتا ہوں, بڑا اونچا مقام ادب ہے. ایک شعر ہے, یہ احتیاط تمنا یہ احترام جنوں, یہ احتیاط تمنا کہ دیکھ میرے محبوب میں تمنا بھی کر رہا ہوں اور تمنا میں یعنی آرزو میں ڈیزائر بھی پیش کر رہا ہوں مگر اس کے اندر احتیاط کتنی کیئر کے ساتھ پیش کر رہا ہوں, تو میری تمنا میں احتیاط کتنی ہے اور میرے جنون کا, یہ احترام تمنا یہ احتیاط جنوں کہ میری تمنا میں تیرا احترام کتنا ہے اور جنون میں احتیاط کتنی. حالانکہ جنون جو ہوتا ہے اس کی تو تعریف ہی یہ ہے کہ اس کو احتیاط ہی نہیں ہوتی, جنون تو جنون ہوتا ہے. کہ تیرا ذکر کروں اور تیرا نام نہ لوں, کہ میرے جنون اور میرے عشق کی احتیاط دیکھ کہ ذکر تیرا ہی کر رہا ہوں مگر تیرا نام نہیں لے رہا. آپ سمجھ گئے نا, کوئی کسی کا نام لے کے کہے نام فلاں کی یہ بات ہے یہ اور بات ہے, اور کوئی اس کا نام نہ لے کہے ان کی یہ بات ہے, اس میں ادب زیادہ ہوتا ہے. تو فرمایا انظروں کا نہیں کہ تجھے دیکھ لوں, فرمایا انظر الیک تیری طرف دیکھ لوں. اب وہ اللہ کی طرف دیکھنا چاہتے ہیں, اس پر بھی دنیا ہے نا, دنیا اور موسیٰ علیہ السلام ہے, ان کو جواب آیا لن ترانی, تو نہیں دیکھ سکتا مجھے. تو دنیا میں موسیٰ علیہ السلام جیسا پیغمبر نہیں دیکھ سکتا, اور قیامت کے دن اور جنت میں ہر مومن دیکھ سکے گا. جنت میں جب مومن جائیں گے تو حدیث پاک میں مومنین بیٹھے ہوں گے اور اولیاء صالحین مومنین بیٹھے ہوں گے, اچانک اوپر سے آواز آئے گی السلام علیکم, سارے اولیاء صالحین اور مومن اوپر اٹھا نظر اٹھائیں گے, نور چپکے گا کہ کس نے سلام کیا ہے, حیران ہوں گے کون ہے, تو اللہ پاک فرمائیں گے میں تمہارا رب ہوں.
तो मैंने चाह के तुम आए हो तो मैं वेलकम कर लूं, फिर वो लोग देखेंगे। तो हदीस पाक में लफ्ज़ है यनज़ुरूना इलै वहुवा यनज़ुरू इलैहिम, फिर वो उसको तकने लग जाएंगे और अल्लाह उनको देखने लग जाएगा। तो आपने देखा आखिरत में अल्लाह को देखेंगे, ये ईमान है, ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि क़यामत के दिन और जन्नत में मोमिनीन अल्लाह को देखेंगे। तो आखिरत में जो आंखें अल्लाह पाक देगा वो देखेंगी, वही औलिया और वही मोमिन है दुनिया में वो नहीं देख सकते। आप ये नुक्ता समझ गए ना। अब इसको मिसाल, वो तो बड़ी ऊंची बात है, जब अल्लाह को देख लेंगी तो मोमिन का अपने नूर को देखना क्या मुश्किल है। क़यामत के दिन नूर नजर आएगा मोमिनों का आगे पीछे, तो नूर उनका दुनिया में भी था मगर आंखें देख नहीं सकती। अब कितने लोग ऐसे दुनिया में हैं जो नूर में रहते हैं, जिनके अंदर नूर है, जिनके आगे पीछे उनका नूर चलता है, मगर आंखें देखने वालों की उस नूर को देख नहीं सकती। यानी दुनिया में आंखों को अल्लाह ने ये ताकत नहीं दी कि वो उस नूर को देख सकें। तो क़यामत के दिन नूर देखेंगे और मुनाफिक उनसे कहेंगे भाई थोड़ा सा अपने नूर का हिस्सा हमें भी दे दें, हम अंधेरे में हैं, हमें भी दे दें। वो कहेंगी नहीं, वापस दुनिया में चले जाओ, फलता में सुनूर, ये नूर हम वहाँ से लेके आए हैं। तो इससे साबित हुआ कि वो नूर वहाँ से नहीं मिला उनको, ये वही नूर है जो उनके पास दुनिया में होता था, ये वही नूर है जो अल्लाह वालों के पास दुनिया में होता था मगर दिखाई नहीं देता था। उनको जवाब मिलेगा वापस दुनिया में जाओ और वहाँ जाके नूर तलाश करो, ये नूर हम वहीं से लाए हैं। फ़र्क इतना है, उस वक्त लोगों को दिखाई नहीं देता था और अब क़यामत का दिन है, अब मुनाफिक भी देख रहे हैं, अब दिखाई देने लग गया, तो अल्लाह पाक वो पर्दा उठा देगा। इसी तरह ये जो नूर है उस नूर को ज़िंदगी की हयात कहा है, यानी हयात कल्बी कहा है। इसी तरह फिर फरमाया सूरह अल अनफाल में, अल अनफाल सूरह नंबर 8 है, 8 और वर्स नंबर 24 फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दुआकुम लिमा युहयीकुम। ईमान वालों जब तुम्हें रसूल पुकारें, अल्लाह पुकारे या अल्लाह का रसूल बुलाए, तो जिस हाल में जो कुछ कर रहे हो, हत्ता के हदीस पाक के साथ तफसीर कर लें तो नमाज भी पढ़ रहे हैं तो रसूल पाक बुला लें तो नमाज भी छोड़ के हुजूर के पास चले जाया करो, बुलाएं लब्बैक करके जाओ। क्यों? लिमा युहयीकुम, कि जब रसूल बुलाता है तुम्हें तो वो उस चीज़ की तरफ बुलाता है जो चीज़ तुम्हें ज़िंदगी देगी। अब ज़िंदगी तो है, तभी तो नमाज पढ़ रहे थे वो सहाबी, ज़िंदगी तो है तभी तो उनको बुलाया जा रहा है ना, मुर्दे को तो कोई नहीं बुलाता, तो ज़िंदा तो हैं। तो ये बता रहा हूँ कि फिज़िकल लाइफ है मगर फिजिकल लाइफ के बावजूद दे स्टिल नीड सम अदर काइंड ऑफ लाइफ, उनको एक और जिंदगी की जरूरत है विच दे डोंट पोजेस। तो फरमाया जब अल्लाह के रसूल तुम्हें बुलाते हैं जस्ट जाओ, क्योंकि वो तुम्हें जिस तरफ बुलाएंगे उससे तुम्हें हयात मिलेगी, जिंदगी मिलेगी। इन तमाम आयात से एक बात साबित हो गई कि फिजिकल लाइफ के बावजूद स्पिरिचुअल डेथ होती है, हार्ट डेड होता है, और फिर अल्लाह पाक अपने नूर के जरिए जिंदगी अता करता है। अब ये जो बात है कि जिंदा होकर भी मुर्दा होते हैं, अब इसको थोड़ा उल्ट कर लें, अक्स इस माने का इतलाक होगा तो जिस तरह कई लोग जिंदा होकर भी मुर्दा होते हैं, कुरान से साबित हो गया ना, इस तरह इसको मफहूम मुखालिफ कहते हैं, मफहूम मुखालिफ से साबित हुआ। इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जो वफात पाकर भी जिंदा रहते हैं, वो डेथ के बाद भी जिंदा रहते हैं। क्यों? ये जो फिजिकल लाइफ और फिजिकल डेथ है ये स्पिरिचुअल लाइफ और डेथ पर कोई इंपैक्ट नहीं रखती। जिस तरह जिस्म की जाहिरी जिंदगी के बावजूद दिल मुर्दा है, रूहानी मौत है, इस तरह जिस्मानी मौत हो जाने से भी
اس کی روحانی حیات پر فرق نہیں پڑے گا. خواہ وہ زمین پہ چل پھر رہا ہو بندہ, چلتا ہو تب بھی مردہ ہے, خواہ قبر میں لیٹا ہو تو ایسا اللہ کا بندہ ہے تب زندہ ہے. تو یہ جو موت اور حیات جس کا ذکر ان آیات کریمہ میں ہو رہا ہے وہ روحانی موت اور حیات ہے. یہاں تک میں نے اتنا نقطہ سمجھایا آپ کو, یہ ذہن نشین ہو گئی بات. اب یہاں ایک عرفاء کی ایک بات ہے بڑی پیاری, اولیاء اور عارفین کہتے ہیں, جب یہ بات آپ سمجھ گئے وہ کہتے ہیں فمن ماتت نفسہ بعدت عنہ دنیاہ ومن مات قلبہ بعد عنہ مولاہ. جس کا جسم مر جائے, جس شخص کا جسم مر جائے یعنی باڈیلی ڈیتھ ہو جائے, جسم مر جائے دنیا اس سے دور ہو جاتی. کیا؟ بعدت عنہ دنیا, ہو اس کی ساری دنیا یعنی آپ قبر میں ڈال آتے ہیں نا تو بیٹے بھی دور ہو جاتے ہیں, بیوی بچے بھی دور ہو جاتے ہیں, شوہر بھی دور ہو جاتے ہیں, اعزاء اقارب دور ہو جاتے ہیں, پیارے دور ہو جاتے ہیں, اپنے پرائے, ساری دنیا. جس کا جسم مر جائے بڑا قریبی سے قریبی بھی اس سے دور ہو جاتا, دنیا دور ہو جاتی. اور فرمایا ومن مات قلبہ بعد عنہ مولاہ, اور اس کے برعکس جس کا دل مر جائے اس کا مولا اس سے دور ہو جاتا ہے. جسم کی موت ہو جائے, کیا بولیں, جسم کی موت ہو جائے, پیچھے تک آخری قطار تک جو بیٹھے ہیں نا سارے توجہ سے بات کو سمجھ, جسم کی موت واقع ہو جائے, جسمانی موت, تو کون دور ہو جاتا ہے؟ ساری دنیا. کیا فرمایا؟ دنیا دور ہو جاتی ہے جسمانی موت پر. اور اگر روحانی موت ہو جائے, دل مر جائے, تو اللہ دور ہو جائے. یہ جو, اور دل زندہ ہو جائے تو اللہ قریب ہو جاتا ہے. یہ جو دل کی حیات ہے, کیا دل کی زندگی ہے, اس کو معرفت کہتے ہیں. یہ مضمون ہے جو آج کے لیے میں نے چنا. معرفت کا مضمون میں بیان کرنا چاہتا تھا تو یہ اس کی تمہید کی کہ معرفت کیسے. تو دل کا زندہ ہو جانا, اور زندہ کس طرح ہو جانا کہ زندہ کرنے والے کے ساتھ جب دل جڑ جائے. کس کے ساتھ؟ جو زندہ کرنے والا ہے, محیی وہ اللہ ہے. تو زندہ کرنے والے کے ساتھ جو چیز جڑ جائے وہ, بولیے, زندہ ہو جاتی. دیکھیے آپ ہر روز دیکھتے ہیں ہاسپٹلز میں اس امر کا مشاہدہ کرتے ہیں کہ ایک آدمی بالکل قریب مر گئے تو اس کو آکسیجن پہ اور مشین پہ لگا دیتے ہیں جو ساری آرٹیفیشل لائف چلاتی ہے. آپ نے دیکھا ہے نا کبھی ہاسپٹلز میں مشینیں لگا دیتے ہیں, اس کے ہارٹ کو بھی وہ چلا رہی ہیں, اس کے لنگز کو بھی چلا رہی ہیں, برین کو بھی چلا رہی ہیں, ساری لائف مشینوں پر چلی جاتی. اور 10 دن 15 دن مہینہ چلائے رکھتے ہیں, جب تنگ آ جاتے ہیں اور ساری میڈیسنز دے دے کر مریض جب زندہ یا شفایاب نہیں ہوتا تو پیشنٹ کے لواحقین سے بلا کے پوچھتے ہیں کہ آپ بتاؤ مشینیں ہٹا دیں یا رکھیں, اور کب تک اس پیشنٹ کو مشینوں پر رکھنا ہے. یہ بات سمجھ آ گئی؟ کرتے ہیں ایسا, ہوتا ہے کہ نہیں؟ جس نے یہ زندگی میں کبھی دیکھا یا سنا ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے. یہ تو معروف چیز ہے نا. وہ پوچھتے ہیں کب تک رکھنا ہے مشینوں پر, ہمیں آپ بتائیں. تو وہ پھر مشینیں اگر ہم ہٹا دیں گے تو بعض اوقات وہ ایکچولی بتا دیتے ہیں کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہوئی ہے, اب مشینوں کے ساتھ آرٹیفیشلی زندگی دے رکھی ہے. تو مشینیں جب لگ جاتی ہیں, جڑ جاتا ہے, تو جتنا عرصہ چلے مشین کی طاقت اتنی ہے, مہینہ زندہ رکھ لے گی, 2 مہینے رکھ لے گی, تو وہ اس کو زندہ رکھتے ہیں. دوران خون, خون کا دوران رہتا ہے, سرکولیشن آف بلڈ, اسی سے زندگی رہتی ہے, سو کالڈ لائف ہے. اور جب مشین سے ہٹ جائے, مشین کو جب ہٹا دیا اس جسم سے, تو موت واقع ہو گئی. اب مشین کو ہٹا دیں, مشین کو ایک طرف کر دیں, وہ بندہ ہے اور اس کو اللہ سے جوڑ دیں, تو جب اللہ سے جو بندہ جڑ جاتا ہے اس کا دل زندہ ہو جاتا ہے. تو اللہ کے ساتھ جڑنے سے دل زندہ رہتا ہے. اور جب جیسے مشین ہٹا دی تو موت ہو گئی, تو جو دل اللہ سے ہٹ گیا وہ مردہ ہو جاتا ہے.
तो हमारी दिल की जिंदगी और मौत का सारा इनसार इसी राज, उसका राज यह है कि अगर दिल अल्लाह से जुड़ा रहा तो जिंदा हुआ, और अल्लाह से कट गया तो मुर्दा हो गया। तो ये जो हकीकत मारिफत है, मारिफत की हकीकत यही है कि अल्लाह के साथ जुड़ने से जिस दिल को जिंदगी मिल जाए उस दिल की जिंदगी को मारिफत कहते हैं। आपके जहनों में कई बार सवाल उठे होंगे, मारिफत का लफ्ज बड़ा सुना होगा हैं और तज़करा सुनते होंगे, मगर सवाल कई बार उठा होगा कि मारिफत होती क्या है और कैसे होती है, ये सवाल आता है कि नहीं जहन में। अब आपको आज ये मालूम हो गया कि मारिफत अल्लाह के साथ दिल के जुड़ने की वजह से जो हयात कल्बी नसीब होती है, जो दिल जिंदा हो जाता है, उस हयात कल्ब का नाम मारिफत है। और हयात कल्ब यानी दिल की जिंदगी का नाम मारिफत, मतलब यह कि जो जिंदा होता है फिर उसको नजर भी आता है। जिंदगी की अलामात क्या है, दूसरा प्रॉब्लम नाबीना होने का ना हो, ब्लाइंडनेस का, तो जिंदा होता है तो ही कैन सी बिकॉज ही इज अलाइव, ही कैन हियर, ही कैन स्पीक, ही कैन टच, ही कैन स्मेल, ही कैन फील। तो जिंदा होने का मतलब यह है कि वो देखता है, वो सुनता है बस, और जो मुर्दा है वो बोलिए देखता और सुनता नहीं है। इसलिए बंदा जब आरिफ हो जाता है यानी उसका दिल जिंदा हो जाता है तो वो चीजें देखता है जो मुर्दा दिल लोग नहीं देखते, और जिसका दिल जिंदा हो जाता है तो वो बातें, वो चीजें सुनता है जो मुर्दा दिल नहीं सुनते, वो चीजें फील करता है जो मुर्दा दिल फील नहीं करते। इसलिए वो बाज़ औक़ात ऐसी बातें करते हैं जो लोगों की समझ में नहीं आती, क्योंकि वो लोगों को ना सुनाई दे रही हैं, ना दिखाई दे रही हैं, ना वो स्मेल कर रहे हैं, ना फील कर रहे हैं, क्योंकि वो जिंदा नहीं है। तो मुर्दे और जिंदा का फर्क है ना जी। अब एक मुर्दे को अगर बोलने की तौफीक अल्लाह दे दे या सुनने की तौफीक दे दे तो साथ एक जिंदा बैठा हो कहे वाह कितना खूबसूरत मंजर है, मुर्दा कहेगा कौन सा मंजर, मुझे तो नहीं नजर आ रहा। वो कहेगा तुम मुर्दा हो, तुम्हारे तुम्हें आंख नहीं है तो नजर कहां से आए। वो कहेगा क्या खूबसूरत आवाज है, कोई हूर अलहूरुल ईन कोई नगमा गा रही है जन्नत का, क्या खूबसूरत नगमा है। वो कहेगा कौन सा नगमा, मुझे तो नहीं सुनाई दे रहा। कहेगा तुम मुर्दा हो, तुम्हारे तो कान ही नहीं, सुनाई नहीं दे रहा। क्या खूबसूरत जन्नत के फूलों की खुशबू आ रही है। वो कहेगी कौन सी खुशबू, तुम स्मेल ही नहीं कर सकते भाई, तुम मुर्दा हो। तो मुर्दा जो है उसमें सेंसेस ही नहीं है, तो वो बेचारा क्या बोलेगा। यही हालत एक आरिफ की, मुर्दों में जब वो जिंदा रहता चलता फिरता तो उसकी यही अजनबियत होती। मुर्दों को कुछ नजर नहीं आता उसको नजर आता है, मुर्दों को सुनाई नहीं देता उसे सुनाई देता है, मुर्दों को समझ नहीं आता उसे समझ आता है। तो जो बातें वो करता है वो मुर्दों की समझ में नहीं आती, चूंकि वो दिल के मुर्दा हैं। ये मारिफत है, इसको मारिफत कहते हैं कि वो उसे मारिफत हो गई, जिसका दिल जिंदा हो गया वो मारिफत हो गई। अब ये चीज जान लेने के बाद यहां तक आपको नुक्ता समझ में आ गया कि जिसका दिल जिंदा हुआ उसको मारिफत नसीब हो गई। अब ये तो है दिल की जिंदगी। उसके बाद फिर जिंदा और मुर्दा के दरमियान भी एक मर्तबा है, और वो है मरीज का मर्तबा। वो एक मरीज होता तो शुमार जिंदों में होता है, मगर उसके कुछ हालात मुर्दे जैसे, कुछ हालात जिंदा जैसे। वो मरीज है तो दिल की भी ये कैफियत होती है, कुछ दिल जिंदा होते हैं, कुछ दिल मुर्दा जो बिल्कुल नूर से महरूम होते हैं, बिल्कुल नूर से महरूम होते हैं। वो कुफार हैं, मुशरिकीन हैं, और बहुत ही ज्यादा फिस्क फजूर और गुना और अल्लाह से दूरी की मरज में मुबतला, बहुत दुनिया परस्ती में, वो दिल मुर्दा हो। जिंदा की मैंने आपको बात समझा दी, जो जिन्हें दिलों की जिंदगी नसीब होती, जिंदा होकर भी फिर जिंदा सोते नहीं है ना, जो जिंदा हो जाते हैं फिर वो सोते ही, वो सोए हुए भी जागते हैं, सोए हुए भी जागते हैं, और कई ऐसे होते हैं वो जागते हुए भी सोते हैं।
अब इनके दरमियान एक दर्जा है जिसको कहते हैं मरीज, तो कल्ब भी मरीज होते हैं। अब आका अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई जो सही बुखारी में है, आपने फरमाया कि इन्ना फिल जसद लमुदगत, ए लोगो इस जिस्म के अंदर एक गोश्त का एक लोथड़ा होता है, गोश्त का एक टुकड़ा होता है, कल्ब दिल, इजा सालोहत सालोहल जसद कुल्लो, अगर वो सालेह यानी ठीक हो जाए तो सारा जिस्म ठीक हो जाता है, अगर वो सालेह बन जाए, नेक हो जाए, अच्छा हो जाए, सेहतमंद तवाना हो जाए तो सारा जिस्म तवाना हो जाता है। अब जो जो जिस्म की तवानाई है ये भी जाहिरी तवानाई नहीं है, क्या मतलब है, अगर दिल नेकी पर ताअत पर तकवा पर नूर पर जिंदा हो जाए और उसकी इसलाह हो जाए कायम हो जाए तो पूरा जिस्म सही हो जाता है, मतलब है पूरा जिस्म ताअत के अंदर आ जाता है, जिस्म के आज़ा भी नाफरमान नहीं रहते, हाथ पांव आंखें दिल सारे जिस्म के आज़ा भी साले और नेक हो जाते हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि दिल जो है उसका फंक्शन सिर्फ पंप करना नहीं है ब्लड को, बल्कि वो पूरे जिस्म के आमाल और अहवाल को भी रेगुलेट करता है, वो जैसे फिजिकली रेगुलेटर है ब्लड के लिए, इस तरह स्पिरिचुअल रेगुलेटर भी है हार्ट, वो स्पिरिचुअल रेगुलेटर भी है। वो आप कह सकते हैं कि मैंने तो पूरी जिंदगी पढ़ा है तो उसमें तो सारे फंक्शन भी इस तरह के हैं, उसमें स्पिरिचुअल रेगुलेशन कहां से आ गई, नहीं, वो जो कल्ब है इस दिल जो उजला, उस दिल के अंदर एक कल्ब होता है, वो वजूद भी रूहानी है, वो रूह का मरकज है, हेडक्वार्टर है जहां रूह जन्म लेती है। तो फरमाया अगर ये संवर गया तो पूरा जिस्म संवर जाता है, इताअत गुजार और नेक हो जाता है। वैसा फसादत, अगर खराब हो गया फसाद अल जसद कुल्लो, तो पूरा जिस्म फसाद पजीर हो जाता है, खराब हो जाता है। तो यानी जिस्म भी गुनाह नाफरमानी और मासी की जद में आ जाता है, गुनाह। फरमाया अला वही अल कल्ब, फरमाया खबरदार जान लो जो पूरे जिस्म को नेक भी कर सकता है बद भी कर सकता है, क्या मतलब, यानी पूरी लाइफ को, पूरी लाइफ को नेकी पर चला दे या बदी पर लगा दे, वो सारा कंट्रोल जिस उज्व के पास है, रेगुलेटर है, उसका नाम दिल है, कल्ब है। अब यहां से भी पता चला किस तरह लाइफ के सारे हालात दिल के जरिए मुतय्यन होते हैं। आका अलैहिस्सलाम ने यह भी इरशाद फरमाया ला यस्तकीमुल अब्द हत्ता यस्तकीम कल्बु, कोई शख्स उस वक्त तक नेकी पर इस्तिकामत नहीं पा सकता, नेकी पर कायम और दायम, नेकी के ऊपर स्टेडफास्ट, नेकी पर फर्म, राइचियसनेस पर, पाइटी पर फर्म नहीं हो सकता, उसको स्ट्रेंथ उसकी पाइटी को नहीं मिल सकती जब तक हत्ता यस्तकीम कल्बहु, कि वो इस्तिकामत उसके दिल को ना मिल जाए। तो आप ये बात समझ गए कि सारे मामलात शुरू कहां से होते हैं, बोलिए ऊंचा, सारे मामलात दिल से शुरू होते हैं। दिल में अगर नेकी और अच्छाई और भलाई आ जाए तो सारी भलाई के रास्ते खुल जाते हैं, और दिल में बदी और बुराई आ जाए तो सारी बुराई के रास्ते खुल जाते हैं, दिल में अंधेरा और डार्कनेस आ जाए तो पूरी लाइफ मुर्दा हो जाती है और अंधेरों में हो जाती है, दिल में नूर आ जाए तो पूरी जिंदगी को नूर नसीब हो जाता है। दिल जो है वो पिविटल है, इसलिए सूफिया औलिया औरफा अल्लाह वाले और अल्लाह के पैगंबर नबी मर्दान हक जितने भी आए वो इस्लाह का अमल दिल की इस्लाह से शुरू करते, दिल की इस्लाह हो तो उससे खैर का चश्मा फूटता है। अब वो किस तरह चश्मा फूटता है ये बात बड़ी दिल, अगर दिल जिंदा हो जाए तो चूंकि अल्लाह की वजह से अल्लाह के साथ जुड़ने के बाद जिंदा होगा, और जिंदा होने का मतलब है उसमें नूर आ जाएगा,
और नूर आने का मतलब है वो सारा ताअत के साथ और अल्लाह की मोहब्बत के साथ मामूर हो जाएगा, भर जाएगा। बाज़ औलिया ने और उरफा ने कहा, उन्होंने पूछा अहले मारिफत से, बाज़ अहलुल्लाह से, कि बड़े अरसे से कोई से ने पूछा मेरे दिल को हुजूर ही नसीब नहीं। हमारे जहनों में कई सवाल होते हैं ना, कि नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, तिलावत करते हैं, जिक्र अस्कार करते हैं, दुआ करते हैं, यानी अल्लाह को पुकारते हैं, निदा करते हैं, अल्लाह की इबादत और उसकी मुनाजात का काम कर रहे होते हैं, मगर दिल हाजिर नहीं होता। बस ऐसे दुआ है तो गुजर गई, इबादत के कलिमात थे नमाज के गुजर गए, रुजू इल्लाह था गुजर गया, दिल हाजिर नहीं होता। इसकी आपने अपनी जिंदगी में कई बार मिसाल देखी होगी, दिल हाजिर है या नहीं इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा। दिमाग हाजिर है या नहीं इसकी मिसाल से समझ आ जाएगी। कई बार आपने देखा है कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी कंसंट्रेशन नहीं होती उनमें, वो बात सुन रहे होते हैं मगर आप कहते हैं ये हाजिर दिमाग नहीं है, उसकी कंसंट्रेशन नहीं है। डॉक्टर्स भी कहते हैं कि इस बच्चे को, इस तालिबे इल्म को कंसंट्रेशन की कमी है। वो घंटों घंटों बैठते हैं किताबों पर, वो कहते हैं मुझे कुछ याद नहीं होता। हर एक का प्रॉब्लम मेमोरी का प्रॉब्लम नहीं होता, बाज़ुकात बहुत से लोगों को कंसंट्रेशन का प्रॉब्लम होता, उसकी कंसंट्रेशन ही नहीं है। क्या पढ़ा, वो घंटों बैठा रहा, आंखों के आगे अल्फाज सतरे सफ़े गुजरते रहे, उसकी कंसंट्रेशन ही नहीं, तो वो फिर आगे जब याद कैसे होगा। बाज़ुकात आप गुफ्तगू सुनते हैं खिताब, तो बाज़ परेशानियाँ होती हैं इसका सबब, बाज़ों की कंसंट्रेशन का या लैक ऑफ, बाज़ुकात लैक ऑफ अलर्टनेस होती है। आप एक चीज़ को देखते हैं तो गलत पड़ जाते हैं, आप देखते हैं तो पेज नंबर गलत पड़ जाते हैं, लफ्ज़ कुछ और लिखा हुआ था सही पढ़ रहे हैं, कुछ और समझ के पढ़ रहे हैं, गलत पढ़ लिया। डॉक्टर के पास जाते हैं ये क्या मैटर, वो कहता है ये लैक ऑफ अलर्टनेस है, अलर्ट नहीं है माइंड आपका। उसके फिर रीजंस अलग होते हैं, मेडिकल रीजंस होते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ अलामात समझा रहा हूँ कि अगर दिमाग यानी माइंड अलर्ट ना हो तो चीज़ें आपके सामने होती हैं आप गलत पढ़ रहे हैं। कंसंट्रेशन न हो तो आप जो पढ़े जा रहे हैं या सुन रहे हैं आपकी समझ में नहीं आता क्या, बाद में अगर पूछें भी वो बात याद है मैंने क्या कही थी, कहते हैं क्या बात, वो उसके कान सुन रहे थे मगर दिमाग उसका अलर्ट नहीं था या कंसंट्रेशन नहीं थी, वो चीज़ ही उतर जाती। अब ये मिसाल तो समझ में आ गई, ऐसा तो होता है कि नहीं वाकया ज़िंदगी में। बाज़ औक़ात आर्ज़ी प्रॉब्लम होता है आदमी को, यादाश्त में आर्जी प्रॉब्लम है, कोई मुश्किल है, परेशानी है, जेन तफक्कुरात में है, तो वो भी उस पर भी ये हालत वारद हो जाती है। तो बाज़ औक़ात परमानेंट प्रॉब्लम होता है, उसकी फिर अलग एक्सरसाइजेज होती हैं, ट्रीटमेंट्स होते हैं, थेरेपीज होती हैं, फिर जिससे वो चीज़ें, और अगर कोई मेडिकल रीज़न है तो फिर वो होता है, फिर वो उसकी अलर्टनेस और कंसंट्रेशन उसकी रिस्टोर करवाते हैं। जिस तरह दिमाग हाजिर नहीं होता, इस तरह इबादत में बहुत सों का दिल हाजिर नहीं होता। अब आप समझ गए बात को, अब उस मिसाल से अच्छी तरह समझ आ गई बात की। बंदा इबादत करता है, अल्लाह का जिक्र कर रहा है, तिलावत कर रहा है, मुनाजात कर रहा है, दुआ कर रहा है, मगर दिल हाजिर नहीं। तो किसी ने सवाल किया, दिल हाजिर नहीं पाता, क्या करूं? अब दिल हाजिर होना, इसके भी दो दर्जे हैं। पहला कि दिल हाजिर हो उस चीज में जो इबादत, जो जिक्र, जो ताअत, जो तिलावत आप कर रहे हैं, अल्लाह की याद मुनाजात, उसमें दिल हाजिर हो, ये अदना दर्जा है दिल की हाजिरी। क्या? ये अदना दर्जा है, पहला दर्जा है। तो हर शख्स जो हाजिर दिमाग होता है, उसी तरह हाजिर कल्ब, हर शख्स जिसका दिल हाजिर हो, जरूरी नहीं कि वो साहिब हुजूर कल्ब भी है। दिल का हाजिर होना और चीज है, और दिल को हुजूर नसीब होना उससे ऊपर की चीज है।
اس کو حضور قلبی کہتے ہیں. کیا؟ یعنی دل کی حضوری. دل کی ایک ہے کہ آپ کے ذکر میں، اذکار میں، عبادات میں، طاعت میں، تلاوت میں، نیک کام میں جو کر رہے ہیں تو دل جمی کے ساتھ دل حاضر ہے، دل آپ کے ذکر اور آپ کی طاعت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، کنیکٹڈ ہے، ڈسکنیکٹڈ نہیں ہے. جو عبادت اور تلاوت کر رہے ہیں اس جگہ سے ڈس اپیئر نہیں ہوا دل، کنیکٹڈ ہے. یہ ہے دل کا حاضر ہونا، جیسے دماغ کا حاضر ہونا. ٹھیک ہے. اب اگلی بات کہی، دل کا حاضر ہونا ایک درجہ ہے، اور یہ کئی لوگوں کو نصیب ہو جاتی ہے کہ اس کا دل حاضر ہے، یعنی دل جمی ہو گئی، ظاہری عبادت، عمل، طاعت، تلاوت، ذکر، اذکار، دعا جہاں کر رہا ہے اس کے ساتھ دل اس کا جڑا ہوا، کنیکٹڈ ہے. یہ کنیکشن ہے، یہ ہو گئی حاضری. کچھ لوگ اس سے بلند درجے کے لوگ ہوتے ہیں اور ان کا دل کا حاضر ہونا وہ ذکر کے ساتھ نہیں ہوتا، وہ مذکور کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے تو اس کو حضوری کہتے ہیں. پہلے تھا ذکر کے ساتھ حاضر ہو، کیا؟ اور اب کیا بات بتا رہا ہوں؟ جس کا ذکر ہو رہا ہے اس کی بارگاہ میں حاضر ہو. تو اس کی بارگاہ میں تب حاضر ہوتا ہے دل جو دل اس کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کہ اس کے دل کو حضوری حاصل ہے، اس کے دل کو حضوری، حضوری رسائی ہے. کیا؟ اب اس کو بھی مثال سے سمجھا دوں تاکہ آپ کو اور ایزی ہو جائے. جیسے میں نے دماغ کی مثال دی، بھئی یہ حاضر دماغ نہیں، اور اگر کسی کو الرٹنیس مل جائے اور کنسنٹریشن مل جائے تو کیا ہر وہ شخص جس کو دماغی الرٹنیس اور کنسنٹریشن مل گئی ہے کیا اس کو دماغ کی رسائی بھی مل جائے گی کہ جو بات سمجھائی جا رہی ہے اس کی ڈیپتھ تک اس کے سارے راز بھی سمجھ جائے گا، پا جائے گا؟ کیا یہ انٹلیکچوئل کیپیسٹی بھی مل جائے گی؟ نہیں. ابھی تو الرٹ ہوا ہے، بقایا تو کیپیسٹی ہے، کتنا اس کو پاتا ہے اور کتنا نہیں پاتا. تو پہلا درجہ کے جو غیر حاضر تھا دماغ، وہ کم سے کم حاضر ہو گیا. اب حاضر ہو جانے کے بعد کتنا سمجھتا ہے، کتنی رسائی پاتا ہے اور کتنی نہیں پاتا، یہ پھر اس کا اپنا، اب سمجھ گیا، نصیب ہے. اسی طرح دل کا حال ہے، جو غیر حاضر تھا وہ حاضر ہو گیا، وہ حاضر ہو گیا. اور اب اس سے آگے حاضر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ رسائی بھی پا گیا. جس کا ذکر ہو رہا تھا، جو مذکور تھا، جس بارگاہ میں کی یاد ہو رہی تھی، کہ اس بارگاہ میں بھی پہنچ گیا. تو اس مجلس میں حاضر ہونے کا مطلب نہیں کہ وہاں بھی پہنچ گیا، وہ رسائی ہے، اس کو حضوری کہتے ہیں. تو اب کسی نے کہا کہ وہ بات بیان کی کہ میرا دل حضوری نہیں پاتا، حاضری کی بات نہیں کی. کیا؟ حاضری کی بات، حضوری نہیں پاتا، اس بارگاہ میں نہیں جاتا میرا دل، وہاں اس بارگاہ میں دل کو غائب پاتا ہوں. پوچھا کہ کب میرا دل وہاں پہنچے گا کہ میں دل کو پاؤں اللہ کی بارگاہ میں، کب ایسا ہوگا؟ فرمایا اذا نازل فیہ الحق، جب تمہارے دل میں حق، تمہارے دل میں اللہ ٹھکانہ کر لے گا، جب تمہارے دل میں اللہ آئے گا، اللہ اترے گا، تب تم اس کی بارگاہ میں دل کی حضوری پاؤ گے. تو انہوں نے پوچھا کہ اللہ کب اترے گا میرے دل میں؟ اللہ کا نزول کیا؟ میرے دل میں اللہ کا نزول کب ہوگا؟ اللہ کب میرے دل میں آئے گا؟ تو جواب دیا ارتحل عنہ ما دون الحق، فرمایا جب اس کے غیروں کو دل سے نکال دو گے، جب غیر چلے جائیں گے تو وہ آ جائے گا. وہ غیروں کے ہوتے ہوئے اس دل میں نہیں آتا. یہ بات سمجھ میں آئی؟ اور غیر کون ہے؟ ہر وہ چیز جو اللہ کو پسند نہیں ہے. تو دل میں اس کی محبت اور شہوت اور رغبت بھی پڑی ہوئی ہو اور چاہیں کہ اس میں اللہ بھی آ جائے، تو اللہ کی غیرت اسے گوارا نہیں کرتی. وہ کہتا ہے بھئی تم نے ان کو دل میں سجایا ہوا ہے تو اسی سے دل لگا لو. فرمایا ارتحل عنہ ما دون الحق، جب اس کے غیر نکل جائیں گے تب وہ آ جائے گا.
हर तमन्ना, ये खुलासा है इस कलाम का, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। वाह वाह वाह, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आ जा, अब तो खलवत हो गई। तो उसका कायदा ये है कि जब उसके गैर चले जाते हैं दिल से और दिल नया खाना बन जाता है, खलवत कदा बन जाता है, उसमें कोई और गैर नहीं रहता और दिल खाली हो जाता है, उस वक्त वो जलवागर हो जाता है। और जब, अब मैं आपको वो मारिफत की तरफ ला रहा था कि जब वो दिल खाली हो गया गैर से, तब वो जलवागर हुआ, और जब वो जलवागर हुआ तो दिल जिंदा हो गया, और जो जिंदा हो गया, कामिल जिंदा हो गया, वो उसके हुजूर रहने लग गया, वो उसके हुजूर रहने लग गया। फिर ऐसे लोगों की तारीफ ये की गई है, ऐसे लोगों की, कि उनके जिस्म फर्श पे रहते हैं और उनके दिल अर्श पे रहते हैं। अब ये जुमला आपने पहले भी कई बार सुना होगा, मगर माना आज समझ में आया ना, कि कैसे जिस्म तो फर्श पे ही चलते हैं जमीन पर, और दिल अर्श में रहते हैं, कि दिल नहा खाना बन जाता है, खलवत कदा बन जाता है, उसमें अल्लाह पाक जलवा घर हो जाता है। और जिसमें अल्लाह जलवा कर ले वही अर्श है, जिसमें अल्लाह का जलवा हो जाए वो अर्श हो जाता है। तो ये है मारिफत का माना, और मारिफत है दिल का जिंदा हो जाना, और जिंदा हो जाने का मतलब है उस दिल में अल्लाह, दिल का अल्लाह से जुड़ जाना, और दिल का खलवत कदा बन जाना, और अल्लाह का उस दिल में जलवा घर हो जाना। ये एक तरतीब है, एक प्रोसेस है। ये जो दिल का सफर है, दिल का मुआमला है, इसको इस मुकाम तक पहुंचाने के लिए हर चीज का एक तरीकेकार होता है ना। अब वो तरीकेकार समझा देता हूं। इस मुकाम तक दिल को पहुंचाने के लिए 10 दर्जे हैं, स्टेप्स हैं। कितने स्टेप्स हैं दिल के अंदर? यानी जब आदमी एक गुनाह करता है, या अल्लाह की नाफरमानी करता है, या दुनिया परस्ती का कोई अमल करता है, या कोई नापसंदीदा फेल करता है, तो याद रख लें, जब आदमी कोई डीड और कोई एक्शन जब परफॉर्म करता है, तो स्ट्रेट अवे फेल वजूद में नहीं आता। ऐसा नहीं होता कि स्ट्रेट अवे ये एक एक्ट है विच अपीयर्ड इन योर लाइफ, उसके पीछे एक स्टोरी होती है, स्टेप्स होते हैं। जब आप कोई काम करते हैं, यू परफॉर्म एनी एक्ट, सो बिहाइंड दैट एक्ट देयर आर 10 स्टेजेस, जिससे वो फेल, वो एक्शन गुजर के आता है, थ्रू दोज 10 स्टेजेस गुजर के आता है। सबसे पहला अलखातिर कहते हैं उसको, क्या? खातिर। आप कहते हैं मैं उसको खातिर में नहीं लाता, लफ्ज बोलते हैं ना उर्दू पंजाबी में, खातिर में नहीं लाता। तो खातिर एक ऐसा सब एक वेव है, या एक जुगनू की, जिस तरह जुगनू कभी चमकता और बुझ जाती है उसकी शुआ, बस एक ऐसी हल्की सी एक झलक है। आप कोई चीज देखते हैं, कोई ख्वाहिश करते हैं, किसी पे निगाह डालते हैं, किसी का शौक करते हैं, और लोगों को कोई मामला देखते हैं, कोई तलब पैदा होती है, कोई मैटर दुनिया में रहते हुए, तो एक ख्याल होता है जो गुजरता है आपके दिल से। आप बात को समझ गए? जस्ट एक वेव की तरह, या वेव से भी कम, एक हल्की सी किरण की तरह एक ख्याल होता है जो गुजर जाता है, जस्ट वंस। जो ख्याल एक बार गुजरे उसको खातिर कहते हैं, जमे नहीं, जमता नहीं, क्या अभी जमा नहीं है, वो गुजर गया, उसको खातिर कहते हैं। और इसी से अरबी और उर्दू में खतरा का लफ्ज भी है। खतरा एक फियर होता है ना, और वो फियर अभी कोई उसकी एग्जिस्टेंस नहीं है, अभी अभी उसकी कोई अपीयरेंस नहीं है, बस एक खौफ सा है, एक खौफ का एक हल्का सा, एक मोहूम सा ख्याल है, जिसको आप खतरा कहते हैं,
कि मुझे खतरा महसूस हो रहा है। अब कोई पकड़ ले को दिखाओ क्या है तो आप बयान नहीं कर सकते, बस एक ख्याल है जो गुजरता है। खतरा भी इसी से बना है, ये खातिर है कल्ब की। तो बुराई का, आप एक बुराई को जहन में रख लेना, गुनाह का काम है। उस गुनाह से पहले, गुनाह का सफर खातिर से शुरू होता है। कभी कोई ख्याल गुजरा, गुजर गया, उसका इलाज नहीं करते हम, कभी नोटिस नहीं लेते। ये जो ख्याल गुजरा हम ऐसे झटक देते हैं, कभी नोटिस नहीं लेते उसका कि ये क्यों गुजरा, उसने आपका दिलो दिमाग क्यों चुना। कोई कमजोरी तो उसने पाई ना, कोई जगह एंटर होने की तो पाई ना, आप समझ गए ना, कोई कोई जगह कोई विंडो तो ओपन उसको मिली ना कि वो गुजर गया। अगर मुकम्मल तौर पे बंद होता और महफूज होता तो वो गुजर ना सकता। तो कुछ चीज उसको खुली मिली है। तो खातिर जब वजूद में आता है, खातिर पहला दर्जा, इसका मतलब है कि उससे उसको कोई जगह कोई रास्ता मिला है। इस मरहले पर इलाज होना चाहिए था। मैं आपको पूरा बता रहा हूं कि दिल मुर्दा कैसे होते हैं और मौत से निकल के जिंदा दिल तक कैसे सफर तय होता है, कब जाके वो मरहला आता है। हम उस मरहले पर कोई इकदाम उसकी हिफाजत का नहीं करते, इलाज नहीं करते। ये जो डॉक्टर्स बोलते हैं कि ट्रीटमेंट से या मेडिसिन बेहतर है केयर, व्हाट डू यू से, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। वो प्रिवेंशन की जगह थी कि वो ख्याल क्यों गुजरा, उस वक्त प्रिवेंट नहीं किया। तो जब प्रिवेंट नहीं किया तो खातिर समझता है, यानी वो जो गुजर गुजरा वो समझता है कि इसका मतलब है इधर मेरा दोबारा भी आने का स्कोप है। बंदा इतना विजिलेंट नहीं है, इतना विजिलेंट। ये बेटे आपके लिए बड़ी डायरेक्ट, हर एक के लिए, जिंदगी के लिए मौजूद है। ये बंदा विजिलेंट नहीं है, इतना समझदार और स्ट्रांग अनफ स्ट्रांग नहीं है कि वो प्रिवेंट करे। तो इसका मतलब है मैं एक बार और भी जाके देखता हूं। ये जो एक बार और जाके देखता हूं और एक बार गुजर गया, ये जो अटैक करता है आपका दुश्मन, उसको खातिर कहते हैं। अगर उसको ना रोका तो उसके बाद अगला मरहला हदीस उन नफ्स, अगला मरहला हदीस उन नफ्स। चूंकि नहीं रोका तो फिर वो जब गुजरता है, तो कोई बंदा गुजर जाए, कीचड़ हो, गीली जमीन हो, गुजर जाए, वो तो चला गया, तो पांव के निशान छोड़ जाता है या नहीं। जो गुजरता है गीली जमीन हो कीचड़ हो तो निशान छोड़ जाता है या नहीं। और अब गीली जमीन को भी छोड़ दें, चोर आ जाए और आपके घर ताला खोले, चक्कर लगाए, तो लोग फिंगरप्रिंट्स देखते हैं कि नहीं। तो अब तो दुनिया बड़ी एडवांस हो गई ना, तो फिंगरप्रिंट्स क्या है, वो आज के गुजर गया मगर प्रिंट्स छोड़ गया। तो प्रिंट्स को देखकर लोग फिर आगे चोर तक पहुंचते हैं। वो जो प्रिंट्स छोड़ गया तो वो एक थोड़ा सा इंपैक्ट करते रखते हैं। तो जो नफ्स है इंसान का, वो जो गुजर गया था ख्याल, तो कभी कभी उसका ख्याल करता है। आपको मेरी बात समझ आ रही। वो जो एक बार आया था गुजर गया, किसी गुनाह का ख्याल, किसी खराबी का ख्याल, और उसके अंदर कोई छुपी हुई रगबत होगी, कोई छुपी हुई लज्जत होगी, कोई छुपी हुई शहवत होगी, कोई छुपी हुई चीज होगी, अट्रैक्ट करने वाली अट्रैक्शन होगी। वो गुजर गया, प्रिंट छोड़ गया। वो जो प्रिंट है, जो नफ्स है, वो उस प्रिंट का ख्याल करता है, उसको बार बार देखता है और उसकी बात करता है कि ये क्या था ख्याल, ये क्या नक्श छोड़ गया। तो नफ्स उसमें थोड़ा सा उसके ख्याल में, उसकी याद में, उसके जिक्र में, या उसकी, या थोड़ा सा मेमोरीज में वो उसका नक्श आता है। वो जो चीज मेमोरीज में प्रिंट छोड़ जाता है उसको हदीस और नफ्स कहते हैं कि नफ्स में उसका फिर ख्याल आता है, उस ख्याल का ख्याल आता है, यानी उस ख्याल के गुजरने का ख्याल आता है। क्या
वो जो गुजरा था ख्याल जस्ट फॉर ए सिंगल मोमेंट, उस मोमेंट का ख्याल आता है। अब अगर पलट कर आपको अगर तो बिल्कुल ख्याल उसके बाद आया ही नहीं, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं प्रिवेंशन हो गई, प्रिवेंशन हो गई। और अगर वो तो गुजर गया लेकिन अब उसकी सजा सुनाई दे रही है और उसका ख्याल आ रहा है, उस गुजरे हुए का ख्याल आ रहा है, तो इसका मतलब है प्रिवेंशन नहीं हुई, नफ्स उसके ख्याल में कुछ थोड़ा सा लग गया है, नक्स थोड़ा सा इन्वॉल्व हो गया है उसके ख्याल में। इसको हदीस उन नफ्स कहते हैं। और अगर ये अमल चलता रहे तो वो फिर दोबारा आता है, वो ख्याल फिर गुजर, वो देखता है प्रिवेंट नहीं हुआ, खिड़की बंद नहीं की, दरवाजा बंद नहीं किया, तो फिर गुजर के देख लूं एक आध फार, फिर गुजरता है, इसलिए कि पहले तो नफ्स इन्वॉल्व भी नहीं था, अब तो नफ्स उसको हल्का हल्का ख्याल भी करता है उसका, तो वो फिर तीसरी बार फिर गुजरता है, फिर गुजरता है। और जब गुजरता है तो अब उसका ख्याल बन जाता है, उसका ख्याल आने लगता है, पहले गुजर गया था फिर उस गुजरे हुए का ख्याल आया था, अब इटसेल्फ आपके जहन में मन में दिल में ख्याल बन गया है। अब वो ऑफ एंड ऑन यानी थोड़ा सा फ्रीक्वेंटली अब वो चीज आती है आपकी, उसको कहते हैं मर्तबा हम अल हम, यानी वो आपको ख्याल बन गया, पहले फकत गुजरा था, फिर उसकी यादाश्त आती रही, फिर उस ख्याल ने थोड़ी सी जगह बना ली, तो वो ख्याल जब कहते हैं ना मुझे ये ख्याल आ रहा है, तो ख्याल की जो ड्यूरेशन है वो ज्यादा हो जाती है, जो रहने लगे थोड़ा थोड़ा उसको ख्याल कहते हैं। जब आया था गुजर गया था, स्टे नहीं किया था उसने, तो वो खातिर था, अब वो थोड़ा सा स्टे करने लगे और नफ्स में थोड़ी सी जगह बन जाए उसको थोड़े से स्टे की, तो उसको अलहम कहते हैं, जिसको उर्दू में हम ख्याल का लफ्ज देते हैं वो अलहम। ये रास्ता निकालता है गुनाह बुराई मासियत नाफरमानी और शहवतें और उसकी लज्जतें दुनिया की इस तरह एंटर होती हैं जो आगे अल्टीमेटली दिल को मौत की तरफ ले जाती। तो अभी तीन मैंने जो है ना स्टेजेस आपकी बयान की, तो 10 स्टेजेस मुकम्मल करूंगा इंशाल्लाह इस मज़मून को, कल फिर जो सेशन होगा शुरू करेंगे। अब आप यहाँ तक ख्याल में रखें कि पहले ख्याल गुजरा था, फिर ख्याल की याद आई, अब वो ख्याल बन गया। क्या? पहले कोई ख्याल गुजरा था, फिर ख्याल की याद आई और फिर वो ख्याल बन गया, थोड़ा सा ख्याल आ गया जहन में और थोड़ी सी जगह पा के बैठ गया हम। तो पहला अल खातिर था, दूसरा हदीस उन नफ्स था, तीसरा अल हम था। इंशाअल्लाह कल फिर आगे इस ख्याल से आगे चलेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।